जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पाक बर्ड जोन। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। जिन दोस्तों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब किया उनका थैंक यू सो मच। और जो नए दोस्त हैं चैनल पे वीडियो देख रहे हैं उनसे यही रिक्वेस्ट है कि जनाब वीडियो लाजमी देखें, साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर किया करें, दोस्तों के साथ ग्रुप्स के अंदर शेयर किया करें। हमारी वीडियो वैसे बड़ी शॉर्ट होती है और टू दी पॉइंट होती है, तो कमेंट्स बॉक्स में आप अपनी सजेशन ज़रूर दिया करें, अपने कमेंट्स में बताया करें किसी चीज़ की कमी पेशी है तो उसको बंदा इम्प्रूव करने की कोशिश करता है। तो दूसरी बात यह है कि नंबर नोट कर लें 030194520777। कार्गो हमारी आल पाकिस्तान है। शॉप की लोकेशन लाहौर समनाबाद, दूसरा गोल चक्कर उसके करीब गोगन की भी मुर्ग चने वाला है, उसी गली में एंटर होंगे राइट साइड पे चौथी दुकान हमारी है, पाक बर्ड जोन लिखा हुआ है, बाहर डिस्प्ले सेंटर आपको नज़र आ जाएगा। तो दोस्तों आज वीडियो बनाने का मकसद जो है वो मेरा ये था, एक इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी और इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक नई हैंड फीड आ रही है बेबी कबूतरों के पिजन्स के लिए, स्पेशल वो कबूतरों के लिए ही बनाई गई है। हैंड फीड आ रही है तो इंशाल्लाह ताला मैंने आपको कहा था मैं आपको उसका ज़रूर रिव्यू करवाऊंगा। तो वो जो पहले वाली है वो ऑप्टीचो की है कंपनी की, और ये वाली भी जो है ये हैंड फीडिंग फार्मूला एक्स्ट्रा स्टेप के नाम से ये पिजन बेबी फीड है। ठीक है, तो दोस्तों ये वो पैकेट है, ये देखें जी, दिखाएं क्लोज करके जरा। ठीक है, ये हैंड फीड एक्स्ट्रा हैंड फीडिंग फार्मूला है। ठीक है, इसका मैं आपको थोड़ा पढ़ के बता देता हूँ, तरीका कैसे इस्तेमाल कर, तरीका भी कैसे करना है और इसका कितना यूज़ होना है। फीड कर जो बच्चे छोटे, जो दोस्त कहते हैं यार ग्रोथ नहीं होती, बच्चों की ग्रोथ नहीं होती, बच्चे छोटे रहते हैं, एक बच्चा बड़ा एक बच्चा छोटा रह जाता है, तो ये बहुत ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। ठीक है, आपने जितने आपके पिजन्स हैं उसके हिसाब से, ठीक है, मैं इसका बता देता हूँ कितना आपने बनाना है। एक आपने फीड जो बच्चों की ज़रूरत के मुताबिक एक्स्ट्रा स्टेप फीड गर्म पानी में मिक्स करके सीरीलैक, जैसे बच्चों का सीरीलैक बनाते हैं ना, इस तरह का आपने इसको जो है ना वो बनाना है। और आपने इसके अंदर जो है ना एक चम्मच आप लगा लें, चाय वाला जो चम्मच होता है वो डाल के एक पानी के कप के अंदर डाल के उसका अपने मुताबिक महलूल बना लें, और 10 से 15 सीसी आप अपने कबूतर को जो है ना वो इजीली ये फीड करवा सकते हैं। उसका पोटा भी भर जाएगा और आपका कबूतर बिल्कुल हेल्दी एक्टिव रहेगा। दूसरा इसका यूज़ ये है कि आप इसको 1 किलो दाना हो आपका, जो आप कबूतरों को अपने दाना डालते हैं, वैसे आप चाहते हैं यार बच्चों की ग्रोथ अच्छी हो, कबूतरों की नशोनुमा अच्छी हो, तो 1 किलो दाने के ऊपर आपने 10 ग्राम ये फीड का जो है ना 10 ग्राम आपने डाल के दाना अच्छी तरह मिक्स करके कबूतरों का आगे वैसे रखते हैं, वो इंशाल्लाह ताला वैसे खा लेंगे। इससे ये है कि इसके अंदर विटामिन भी है, मिनरल्स भी हैं और न्यूट्रिशन सप्लीमेंट भी है, जो बच्चों की जो है ग्रोथ के लिए बहुत जो है ना वो ज़बरदस्त है। ठीक है, तो इससे यह है कि उनका मैदे का जो निज़ाम है वो भी फिट रहेगा, कबूतर आपके खूबसूरत उसमें जो परों में जो है वो आपको खूबसूरती नज़र आएगी और बच्चों की जो है ना वो ग्रोथ अच्छी होगी। तो ये जिनकी जिनकी ये बनाई हुई फीड है ना, वो ख़ुद भी जो है पायनियर है पाकिस्तान इंडियन फैंटेल क्लब के। तो उम्मीद है कि जो ये आपको मैंने हैंड फीडिंग फार्मूला बताया ना, इसका इंशाल्लाह मैं आपके अपने पिजन्स के ऊपर भी अप्लाई करके आपको बताऊंगा। लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूँ कि वो बड़े सीनियर बंदे हैं जिन्होंने ये बनाया है और उनका काफ़ी तजर्बा है। ठीक है, और वो अपने बर्ड्स के ऊपर बहुत अप्लाई कर चुके हैं। इसके अंदर थोड़ी सी चेंजिंग हुई है, उन्होंने फार्मूला इसका चेंज किया था, इसके अंदर मिनरल्स और न्यूट्रिशंस और मल्टीविटामिन्स का उन्होंने ऐड किया। तो कीमत इसकी बड़ी मुनासिब है, 500 रुपीज़ का ये पैकेट है और मेरा ख्याल है 250 ग्राम का ये पैकेट है और 500 रुपये में आपको ये पैकेट मिल जाएगा। तो जिस किसी भाई को चाहिए हो वो रब्ता कर ले, तो इंशाल्लाह ताला कार्गो भी करवा देंगे। जो शॉप से आके लेना चाहता है वो शॉप से आके ले ले। उसके बाद हमारे पास हर किस्म की मेडिसन एक्सेसरीज जो है ना वो आपको हमारी शॉप से मिल जाएंगी। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।